हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मावानी मोबाइल रिपेयरिंग में। तो अपने पास आया है सैमसंग A14। ठीक है, ये पहले किसी दूसरे भाई के पास, मतलब किसी टेक्नीशियन के पास ही गया था। उन्होंने इसका CPU रिबोल किया। CPU रिबोल करने के बाद भी इनकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं हुई। काफ़ी बार मेरे भाई CPU रिबोल करते हुए हैं, लेकिन इस सैमसंग A14 एक ऐसा पनौती सेट है ना, इसमें सफलता नहीं मिलती। ठीक है, अगर आप इसका डिटेल में वीडियो चाहते हो तो मेरे को कमेंट कर देना। मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि CPU EMC उतारने के बाद सबसे पहले कौन सी लाइनें चेक करनी होती है ताकि अपना फ़ोन चालू या बंद है। ठीक है, ऐसी मज़ेदार वीडियो के लिए हमें फॉलो कर लें। 200